हम सब के साथी और इसी क्षेत्र से, से, से लोकसभा के चुनाव लड़ना चाहते हैं और जो पिछले जो जनरेशन से हरियाणा के किसानों की सेवा करने में रहे हैं आज लगातार वीर राणा जी उनके साथ काम करने वाले सभी साथी मंच पर बैठे हुए अन्य सहयोगी भारती के नेतागण बहनों भाइयों मुझे खुशी है कि छह महीने पहले इसी जगह पर एक बहुत बड़ा किसानों का सम्मेलन हुआ था और जिसकी जिम्मेदारी वीरेंद्र मराठी जी ने ली थी उसी सम्मेलन में मैंने वायदा किया था कि आपकी समस्या की हल करने के लिए आज एक मजबूत नेता की आवश्यकता है और ये काम पूया करने के लिए निरंजन मार्षी के सामने आए हैं हमारे सब सहयोग हमारी शक्ति हमारी ताकत उनके साथ रहेगी और मुझे खुशी है कि ये मौका आज हम सब के सामने आया है देश का चुनाव हुआ देश के कई हिस्सों में चुनाव की ये स्थिति है इसमें बदलाव दिख रहा है आज मैं मुंबई से यहाँ आया हूँ मुंबई में आखिरी चुनाव कल हुआ था महाराष्ट्र का चुनाव पूरा हो गया देश के कई राज्यों का चुनाव पूरा हो गया मगर मतलब कई राज्यों में अभी तक चुनाव है और इसमें हरियाणा का भी नाम आता है ये चुनाव देश के लिए और ख़ासतौर पर देश के किसानों के लिए नौजवानों के लिए समाज के तीसरे वर्ग में रहने वाले हमारे बहन और भाई इनके लिए ये चुनाव बहुत महत्वपूर्ण चुनाव है क्योंकि फीसले दस साल हम लोगों ने एक राज देखा जिस राज्य का नेतृत्व तो नरेंद्र मोदी और उनके साथ करते थे जो इससे पहले अमय चौहान जी ने कहा कि उसी सरकार के नेता लोगों ने कई वायदे किए थे मगर ये वायदे उन्होंने पूरे नहीं किए किसानों को नौजवानों को धोखा दे दिया और इसलिए हम सब की ये जिम्मेदारी है कि देश में यह मौका देखकर परिवर्तन कैसा होगा इस पर हमें ध्यान देना पड़ेगा कदम उठाना होगा जिसका जिक्र यहाँ किया गया इससे पहले कि आप जानते हैं कि फिर से साल हरियाणा के आपके कई भाई बहनों पंजाब के हमारे साथी बहनों राजस्थान या मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश के कई हिस्से से कई किसान देश के राजधानी में आए थे समस्या देश के सामने रखने के लिए प्रधानमंत्री के सामने रखने के लिए यहाँ आज तक कभी नहीं हुआ कि कोई दिल्ली में आना चाहता है अपनी समस्या देश के सामने रखना चाहते इसमें रुकावट चलाना साबंदी लाना ये स्थिति इससे पहले कभी नहीं हुई थी मगर ये मोदी सरकार ने ये सब किसान वहाँ आने के लिए प्रयास कर रहे थे उनको बिजली के सीमा पर रोक गया किसान भी जिद्दी थे एक साल तक वहाँ बैठे उन्होंने ये देखा नहीं कि बारिश की स्थिति है या क्षण की स्थिति है या और कोई स्थिति है जब तक किसानों की समस्या हल नहीं हो जाएगी तब तक हम यहाँ से नहीं उठाएंगे जब तक जो कुछ काले कानून केंद्र सरकार ने बनाए थे वो ऑफिस नहीं लेते तब तक हम यहाँ से दूर जाएंगे नहीं ये वैसा उन्होंने पूरे देश के नेता लोगों को कहा और मुझे खुशी है कि कितनी भी ताकत भारत सरकार की हो यह ताकत किसानों के सामने अपनी ताकत दिखाई नहीं सकी ऐसी भारत सरकार को वो तीन कालो कानून दूर रखने फले और किसानों के बातों के बारे में बातचीत करने की प्रयास उन्होंने शुरू की आज क्या स्थिति है आज देश में एक अलग स्थिति पैदा हुई है देश की हुकूमत भारतीय जनता पार्टी और उनके नेता मोदी जी इन लोगों के हाथ में है हम चाहते हैं कि जब हम दे, हमारा देश आज़ाद नहीं हुआ था सब देश के हर ताने से हजारों लोग अंग्रेजों के खिलाफ मजबूती से खड़े थे देश को आजादी मिलाने के लिए कई लोगों ने अपनी जान दे दी अपना जीवन का अच्छा समझ दे दिया और उन्नीस सौ सत्तेचाली में यह देश आजाद हो गया आजाद होने के बाद इस देश किस लाइन पर चलेगा इस पर बहस हो गया और यह देश के से के रास्ते से चलेगा ये बात तय हो गई चाहे जवाहरलाल नेहरू हो आवास के लाल बहादुर शास्त्री हो इंदिरा गांधी हो राजीव गांधी हो कई ऐसे लोगों ने से का यह रास्ता का स्वीकार किया और देश को आगे ले जाने के लिए कोशिश की आज हम क्या देखते हैं ये प्रजातंत्र के बढ़िया उजाने का काम का भाजपा की सरकार ने किया मैं दो ही दो ही बातें आपके सामने रखना चाहता हूँ आप जानते हैं झारखंड नाम का एक छोटा राज्य झारखंड आदिवासी का राज्य वहाँ का मुख्यमंत्री आदिवासी है यह आदिवासी मुख्यमंत्री ने अपने राज्य की कुछ समस्या हल करने के लिए भारत सरकार कुछ कदम उठाते नहीं और इसीलिए इनके खिलाफ कुछ बातें सलू की, की। ये बाते थी ये बातें शायद भारत सरकार के खिलाफ थी में अपनी बातें रखने का अधिकार है मगर नरेंद्र मोदी के सरकार ने वही मुख्यमंत्री को पिछले एक साल से जेल में रखा है उनका अपनी बातें करने का अधिकार नहीं दिया आप जानते हैं की देश के राजधानी वहाँ अरविंद केजरीवाल व चीफ मिनिस्टर है उन्होंने वहाँ की शिक्षा के क्षेत्र में आरोग्य के क्षेत्र में जो कुछ सुधार कर सकते हैं वो सुधार करने के लिए प्रयास किया वो जो काम करना चाहते हैं इसमें भारत सरकार का सहयोग नहीं था इसीलिए भारत सरकार के खिलाफ कुछ बातें उन्होंने कही तो वही जी, दिल्ली के मुख्यमंत्री को जेल में भेजा और उनको वहाँ काम करने का अधिकार नहीं दिया एक अच्छी बात हो गई कि सुप्रीम कोर्ट ने उनको जब तक ये चुनाव है तब तक जेल से बाहर जाकर अपने बात करने का अधिकार दिया इसीलिए वह आज बाहर है, मगर मुझे पूरा विश्वास है यही मोदी जी की सरकार रहेगी तो दिल्ली के मुख्यमंत्री उन्हें भी जेल में जाना पड़ेगा और जो सरकार जो हुकूमत जेल के रास्ते भर जाने पर भरोसा रखते हैं ये एक तरफ से हुक्मशाही दिखे इस रास्ते भर जाने का काम उन्होंने शुरू किया है इस देश के कई लोगों ने अपनी जीवन की स्वतंत्रता आंदोलन में चाहे वो कीमत देने की तैयारी रखी वो सब ये दिक्कत है सिर्फ इस देश को कली माने के नहीं और इसीलिए हम सब लोगों को मिलकर ये भारतीय जनता पार्टी हो उनके बाकी साथी है उन सब को अपनी जगह से जुड़ करके आपको जैसे एन सी सी की जो रैली है इसमें वीरेंद्र मराठा जी को भारी भक्तों से चिंत कर जाना कि आपका मेरा फर्ज है और इस पर आपको ध्यान देना पड़ेगा एक बात ऐसी है कि हम सब लोग अपोजिशन के लोगों को साथ लेकर बैठते थे हमने बातें की एक इंडिया अरेंज बनाने की बात भी हमने की दुर्भाग्य की बात है कि यहाँ वीरेंद्र महाराज जी को हम उसी रास्ते भर ले जाने के लिए चाहते थे और इसीलिए यह अलायंस का कैंडिडेट गठबंधन का कैंडिडेट इसी रास्ते से हम वीरेंद्र जी मराठा को आपके सामने लाना चाहते थे मगर कुछ चंदियों ने इसका स्वीकार नहीं किया भैया उसका स्वीकार उन्होंने करो या न करो मगर हम चाहते हैं कि वीरेंद्र जी ये रियल अलायंस कैंडिडेट है ये सच्चे कैंडिडेट है और इसी उनको भारी हो से आपको जिताना ये आपका फर्ज है मैं इतना ही कहना चाहता हूँ कि आप उनको जिताइए जो जो हरियाणा की समस्या लेकर पार्लियामेंट में आएंगे वो अकेले नहीं रहेंगे हम सब की ताकत उनके साथ रहेगी यहाँ के लोगों की समस्या हल करने के लिए और इसीलिए आप उनको देश के पार्लियामेंट से आप सर्विस का एक सचिन निधि के रूप से भेजिए और ये काम आप करेंगे इतना मैं कहना चाहता हूँ और आपसे इजाजत देता